हेलो गाइस, मेरे हाथ में है एक पार्सल और ये पार्सल में है एक कीबोर्ड जो कि जेब्रोनिक का K24 कीबोर्ड है। तो गाइस आज की वीडियो में इसको अनबॉक्स करेंगे। चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। तो मैं इसे अनबॉक्स अपने हाथ से ही करूँगा। चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं कैसा आया है। देख पा रहे हैं इस तरह का इसका बॉक्स है और ये इसमें है एक कीबोर्ड। देख पा रहे हैं काफ़ी प्रीमियम बटन्स दिया हुआ है इसमें। प्रीमियम क्वालिटी का बटन लग रहा है इसमें। देखिए और नज़दीक से मैं आपको दिखाता हूँ। इसके बटन काफ़ी प्रीमियम लग रहे हैं मुझे और क्लिक करने में भी ये काफ़ी सॉफ्ट फील हो रहे हैं। ये है जेब्रोनिक का K24 मॉडल का कीबोर्ड और आप देख रहे हैं कि ये कितना प्रीमियम फील का मतलब कीबोर्ड है। प्रेस करने में एकदम प्रीमियम वाला फील आ रहा है। एकदम स्मूथ कीबोर्ड का बटन्स है सारे और डिज़ाइन वाइज भी देखा जाए तो बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है, यूनिक डिज़ाइन में। आपको फिर से एक बार नज़दीक से दिखा देता हूँ। देख पा रहे हैं गाइस इसका कितना यूनिक डिज़ाइन का ये कीबोर्ड है और इसके बटन्स को देखिए आप थोड़ा सा, कितने मतलब प्रीमियम क्वालिटी के बटन हैं और कितने सॉफ्ट। ये देखिए बटन से इसके बटन काफ़ी सॉफ्ट फील हो रहे हैं बटन प्रेस करने में। इसका बैक पैनल आपको मैं दिखाता हूँ। कीबोर्ड का बैक पैनल है और यहाँ पे इसका मॉडल नंबर दिया हुआ है। तो गाइस अभी आपने देखा कि इसमें कितना प्रीमियम क्वालिटी का इसका बटन्स दिया हुआ है और इसका डिज़ाइन भी काफ़ी प्रीमियम है। और इसकी प्राइस की जहाँ तक बात की जाए तो 350 के आसपास इसका प्राइस है। 350 के रुपीज़ के आसपास। तो आप इसे अमेज़ॉन पे चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो डिस्क्रिप्शन के लिंक में दिया हुआ है, आप डायरेक्ट जाके वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं प्राइस। और अगर आपको पसंद आए तो आप ले भी सकते हैं वहाँ से।